बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द यूनिक साउंड ऑफ ईच वॉइस और इंस्ट्रूमेंट कॉल्ड। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी। करेक्ट आंसर। सेकंड क्वेश्चन, सम लेयर्स एंड मेलोडी इन अ सेक्शन ऑफ अ सॉन्ग इज कॉल्ड। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी। करेक्ट आंसर। थर्ड क्वेश्चन, हु इज़ नोन एज द किंग ऑफ पॉप। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए। करेक्ट आंसर। Fourth question, what is the series of pitches that makes a tune? इसका correct answer option number C. करेक्ट आंसर। लास्ट क्वेश्चन बताने से पहले आपसे छोटी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जाना 5 चैनल के क्वेश्चन से याद किया करें, अपने चैनल को बेहतर बनाएं। लास्ट क्वेश्चन का आज का आपने करेक्ट आंसर करना ऑप्शन नंबर ए। करेक्ट आंसर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।